भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है। नमस्कार दोस्तों, जय भारत। आज की वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं यूरेका फोर्ब्स के क्विक क्लीन डीएस 1200 वैट वाले वैक्यूम क्लीनर की। आजकल के जमाने में प्रदूषण इतना बढ़ गया है कि आपके घर में बाहर से बहुत सारी डस्ट आ जाती है और वो कोने में जम जाती है। अगर आप उस डस्ट को हाथ से साफ करते हैं तो वो डस्ट आपके नाक और मुंह से शरीर में चली जाती है, उसके बाद आप बीमार पड़ते हो। तो इसके लिए बाहर से आने वाले डस्ट को साफ करने के लिए आपके पास एक अच्छा वैक्यूम क्लीनर होना चाहिए और वो है यूरेका फोर्ब्स का क्विक क्लीन डीएस 1200 वैट वाला वैक्यूम क्लीनर। और इस वैक्यूम क्लीनर की प्राइस भी बहुत कम है, इसकी प्राइस है 3199 रुपए। इसे मैंने अभी जो अमेज़न पे इंडियन फेस्टिवल वीक चल रहा है उसके तहत मंगाया है और उसके साथ मुझे 10% का SBI का इंस्टेंट कैशबैक ऑफर भी मिला हुआ है। तो इसकी प्राइस हो जाती है केवल मात्र 2800 रुपए। तो दोस्तों ये है वो वैक्यूम क्लीनर यूरेका फोर्ब्स का। तो चलो इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और क्या क्या है इसमें आपको मिलने वाला। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो सबसे पहले है इसका मशीन बहुत ही स्टाइलिश लुक में दिया हुआ है। जो आप फ्रंट साइड में देख रहे हो वो वैक्यूम क्लीनर है और इधर से वो वैक्यूम सक करता है और आपकी डस्ट को इसमें खींच लेता है। ये है डस्ट बैग फुल इंडिकेटर और उसके साइड में जो ये बटन है आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं, ये है ऑन ऑफ का बटन। अगर आप इसको चालू करते तो ऑन ऑफ आप इधर से भी कर सकते हो। और उसके जो राइट साइड में वो वायर खींचने वाला बटन है, इसके साथ आप वायर को खींच सकते हो। इसमें आपको 3 मीटर तक की वायर आपको मिल जाती है, काफी लंबी वायर दी हुई है दोस्तों। और इस वायर को अभी वापस अंदर डालने के लिए इस बटन को आप लोग प्रेस कर सकते हो। जैसे आप इसको प्रेस करते हैं वायर तुरंत अंदर चली जाएगी। तो देखते हैं दोस्तों और क्या है इसके साथ। तो सबसे पहले है इसका यूजर मैनुअल, इसे आप पढ़ के इसको आसानी से यूज कर सकते हो और साथ ही में इसमें आपको वारंटी कार्ड भी दिया हुआ है। इसके बाद में इसमें दिया हुआ है लगभग 1.5 मीटर का होस पाइप, जिसे आप यूज करके काफी लंबाई तक किसी भी चीज को आप साफ कर सकते हो। इसके साथ ही इसको और बढ़ाने के लिए, इसको लेंथ इसकी बढ़ाने के लिए ये 2 होस पाइप भी आपको मिलने वाले हैं। और इसमें सबसे बड़ा ब्रश है जिसे आप यूज करके आपके फ्लोर और कारपेट को भी साफ कर सकते हो। और दूसरा ब्रश है इसमें ये छोटा ब्रश, इसे भी आप कारपेट और जो आपके घर में पर्दे हैं उसको साफ करने के लिए यूज कर सकते हो। और ये सबसे छोटा नोजल, जहाँ आपका हाथ नहीं पहुंच सकता और दूसरे ये ब्रश है जो नहीं पहुंच सकते, वहाँ ये छोटा नोजल आसानी से पहुंच जाएगा और डस्ट को छूमंतर कर देगा। और इसके साथ ही आपको 3 डस्ट बैग फ्री मिलने वाली है और चौथी उसमें पहले से ही फिट है। तो दोस्तों ये है इसकी एक्सेसरीज, तो इसको अभी यूज करके देखते हैं। तो दोस्तों ये है यूरेका फोर्ब्स का क्विक क्लीन डीएस 1200 वैट वाला वैक्यूम क्लीनर। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इसको किस तरह इजीली यूज करोगे। तो देखते हैं पहले इसमें क्या क्या आपको मिलने वाला है। ये आप जो सामने देख रहे हैं ये इसका वैक्यूम स्ट्रक्चर है। इसके नीचे ही आपको डस्ट कलेक्टर बैग मिलने वाली है, इस प्रकार आप इसको खोल सकोगे। और इसमें ये आपको दिख रही है वो डस्ट कलेक्टर बैग है। इसके साथ ही आपको और 3 डस्ट फ्री बैग मिले हुए हैं। आप इसको जस्ट खींच के इस तरह निकाल सकते हो और इसको क्लीन करके वापस आपको इसी में इजीली फिट करने का है। ये इसके जो नीचे दिए हुए फिटर उसको आपको इसके अंदर फिट करने के हैं और वापस इसको बंद कर लीजिए। जब भी आप इसको ऑन करोगे तो ये आपका ऑन ऑफ का बटन है। अभी मैं इसको ये पाइप जोड़ के आपको दिखाता हूँ। इसमें जो पाइप दिया है इसको आपको इधर से प्रेस करके इसके अंदर जस्ट प्रेस करके डाल देने का है। जैसे कि अभी ये फिट बैठ गया, निकालते टाइम पे आपको वापस प्रेस करके इसको इजीली निकालने का है। ये अभी दोस्तों फिट बैठ गया। अगर आपको इस पाइप को और भी एक्सटेंड करने का रहेगा तो ये 2 पाइप आपको इसके साथ मिलने वाले हैं। जैसे कि बहुत ही ऊपर स्लैब में आपको डस्ट दिख रही है और आपका हाथ उधर नहीं पहुंच रहा है तो आप ये 2 पाइप लगा के इसकी लेंथ और भी बढ़ा सकते हो। दोस्तों अभी इसको मैं चालू करके आपको दिखाने वाला हूँ। और इस मशीन का दोस्तों एक ही ड्रॉबैक है कि इसका आवाज काफी ज्यादा है, जैसे कि ऐसे। ये देखो आप,
अभी ये बॉक्स के ऊपर काफी डस्ट बैठी हुई है। अभी मैं इसको आपको इस वैक्यूम क्लीनर के साथ साफ करके दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो कि इसने इजी वे में ही सारी डस्ट को खींच लिया है। तो दोस्तों आप भी इस प्रकार ही इस वैक्यूम क्लीनर का इजी से इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार आप इस वैक्यूम क्लीनर का यूज करके आपके घर की डस्ट को छू मंतर कर सकते हो। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक बटन पर जरूर प्रेस कीजिए और आपका ही चैनल जय भारत लेटेस्ट इन्फो को सब्सक्राइब करके आपके जय भारत फैमिली में शामिल हो जाइए। तो चलो दोस्तों मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत।